हेलो नमस्कार जोहार समस्त को स्वागत करुच्ची मोर आउ गोटे नुआ फ्रेश ब्लॉग रे। सो गाइस आज ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग रहिबो कारण आज बहुत दिन पर आम मैंने सांग मैंने देखा 3-4 जन। सो चलतु मुझे आपको फास्ट देखई दिए। सो एटा हूँ जयदेव, एटा देखु गाइस तार है यहाँ R15 आ भाई ए खतरनाक मोटिवेशन होती एक्सेसरीज लगी सब 1.5 लाख प्लस। ये देखो ये आगठू आरंभ करी पछ जाए सबू चेंज। आ भाई मुख आपण पर देखिए कारण एबे आमे बहुत ही जल्दी अच्छु। एक्चुअली आम भाई 3टार आसबू किंतु आज ऑलवेज आम सब लेट ही था आपण मैंने जानते। सो आम ए लेट करानी आम एक्चुअली दिया स्टर्लिंग ठी। एक्चुअली आम यहीपटे आसलु देखु यहाँ ओभरब्रिजटा नुआ या आमू रकी कही कि भाई यहीपटे बढ़िया रोड अच्छी। सो यहीपटे आसलु किंतु देखला बेलू रोड अल्प टिके अच्छी से कौन हम किसी हेनी। सो से आम स्टर्लिंग पटे ही जीवु। सो यहीपटे रोडटा देखी दिंतु एपटे एवं कम चलती। सो यहीपटे सरीगले आहरी भल रहा। तो सेठी गला आउ सांग मैंने आसबे। सो डायरेक्ट मुझे मिलूँ डायरेक्ट गोप्रो रे चलतु। सो गाइज मुझे मोर गोप्रो सेटअप रे और भाई या एग्जॉस्ट साउंड शुणु बहुत ही बेसी लाउड अच्छी। सो यार पता नहीं भॉइसटा सुगा हो ना नहीं। आउ टिके आम रंग रूट्रे आसचु कारण सपटे रास्ता नाला। सो टिके ये बुलिकी जा। अरे भाई एपटे क्या बंद भाई यहीपटे जीवु कहलु यहीपटे नुआ रोडटा अच्छी बट एपटे ये बंद अच्छी। मझे खोला ही भाई भाग्य खराब टिके ये आम कर्नरिंग कर लीन मारिकी जाइथांतु कारण ये बढ़िया रोडटा अच्छी। तो आम भाविलु ये लीन मारिकी जा देखला बेलू रोड ही बंद। और साइड व्यू देखी दिंतु R15 रो गाइस यार बहुत ही खतरनाक ए मोटिवेशन होती। तो सेपटे दिया ओहो साउंड भाई रिएक्शन अलग प्रकार मिलूँ। भाई कॉलेज पिला माने बाय बाय करुछंती यार एमती रिएक्शन दरकार गाइस। एमती रिएक्शन मिले मजा आसी जाए। और खास करी हमर टोका माने बुली बुली अनांती भाई आमे बाइक रो लवर्स गाइस। टोका माने जेमती जहाँ भी होइतांतु बाइक को बहुत पसंद करती। ओह एडी भाई खतरनाक रिएक्शन अलग प्रकार मिलू। समस्ते बुली बुली अनौंती भाई साहब। आउ या भाई एग्जॉस्ट कौ रेट रे साउंड होती और बैकफायर भी छाड़ुची भाई अलग प्रकार लगुच। अबे जो ठो ठो करुच बे कौन कौ रेट रे साउंड है बे ठो ठो करुची मैं स्लो कले। यहाँ डिबी किलोटा कढ़ा ही बोधे कढ़ाई जाइए से एडे जोर साउंड हो। तो पूरा मोटा है जीव भाई डिबी कलर भी ये काढ़ी देछि को रेड रे साउंड होछि गाइस अलग प्रकार साउंड होछि यार। पूरा खरा पूरा मुंड ऊपर भाई। तो वेदरटा ठीक ठाक अच्छी भाई टिके गरम किंतु लगुच। 4टा बाजो ए भाई और 4:30 है बेलू तो गला अंधार। भाई साहब भाई रोड पूरा खाली आज। 12 seconds later. तो गाइस देखिले केमती आसीगला ये सुरेंद्र भी एने आसीगला आ ये हला हमरो कोन या ना ही भूली जाउछ बे
ନା ଆମର ଲାଇଟ୍ ହାଉସ୍ ଟୋକା ରାଇଡର ବୟ ଲୋକା ତ ସିଏ ବି ଆସିକି ହାଜିର ଅଛି ଆଉ ତାର ଏବେ ଗାଡ଼ିର କାମ ଚାଲିଛି ସୋ ସେଇଥିପାଇଁ ଏବେ ସିଏ ଗାଡ଼ି ଆଣୁନି ତ ଆଜିର ଲାଇନ୍ ଅପ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଗାଇସ୍ ଏଇଟା ହେଲା ଡୋମିନାର ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଏଇଟା ଆମର ଡ୍ୟୁକ୍ 390 ଆଉ ଏଇଟା ହେଲା R15 ସୋ ଗୋଟେ ଥର ୟାର ଏକ୍ଜଷ୍ଟ ସାଉଣ୍ଡଟା ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଶୁଣେଇ ଦିଏ ଆରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲୁ गाइस शुणु यार एग्जॉस्ट साउंड भाई देखुन केते जिनस कौन लगी अरे भाई यार तो सब चेंज हैंडल टू टांकी टू सब चेंज कराई यार यार साउंड शुणु गाइस सो गाइस आपण शुणी पारे केते ही लाउड अच्छी बाइकटा खतरनाक लाउड अच्छी आउ या ऊपर आपन को वीडियो दरकार कि आपण माने कमेंट करी कहबे एटा देखंतु या बाइकटा आउ गोटे सांगटा आसीबो तो देखैथिले गोटे वीडियो रे आपण माने देखिथिबे जो रिएक्शन वीडियो बनाए से जो बनी बॉय सी आसीबो तापर देखि मु पुणी व्हीली भी प्रैक्टिस करबी जेमती कहिथिली कि मु डेली व्हीली प्रैक्टिस करबी सो आपण को व्हीली जेमती हेले सब वीडियो रे देखिया को मिलिबो सो एइने मु व्हीली प्रैक्टिस कर दिया आउ सांग आसीले मु ताकू भी देखा कर देबी सो ठीक अछि चलंतु एबे हमें व्हीली प्रैक्टिस करिया भाग्य ହେଇଗଲା କୁ କେତେ ବଳେ ଭାଗ୍ୟ ହେଇଛି ଗୋଟେ ଯାଇଛି सो गाइस आज व्हीली प्रैक्टिस आम ये रखीदा आज व्हीलीटा आपको केमती लगे आपने कमेंट करें कहे आउ भाई एबे मु ट्राए करुँच कि आम व्हीली आहरी लंबा लंबा जीव आमती होउची भी भलर होउची कारण टेक्निक रे मुझे चेंजेस आनी सो से लंबा लंबा व्हीली जाऊँगी आउ देखा भी मजा लगुच सांग मैंने कहते आग अपेक्षा बहुत भल रोचे आउ देखु आज लाइनअपटा मुझे देखी दूसरी गाइस ये देखु R15 ड्यूक 390 पुणी R15 आउ डोमिनार 400 आउ आमर ये बनी बॉय आसी ये राज एटा देखिथिबे बहुत जण इंस्टा रे यांकर वीडियो देखिथिबे सो ठीक अछि गाइस आजिरो वीडियो को मु एठी एंड करछि होप करछि आजिरो वीडियो आपनको भल लागिथिबा जदि वीडियोटी भल लागिछि वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिया को भूलिबेनी सो ठीक अछि मु आपनको सहित देखाउछि नेक्स्ट वीडियो रे सब टाटा बाय बाय सायोनारा।